उठाई ग्रामीणों की आवाज। खजुराहो में एमटीईवी के कर्मियों ने निजीकरण का किया विरोध। शासनबाग कुशवाहा समाज सम्मेलन के लिए बैठक का हुआ आयोजन। अब खबरें विस्तार से। एक आवाज हम सबकी सेवा समिति ने उठाई ग्रामीणों की आवाज। छतरपुर एक आवाज हम सबकी सेवा समिति कार्यालय में बक्सवाहा क्षेत्र के ग्राम बीरगढ़ से दर्जनों ग्रामीण पहुंचे और अपनी समस्या से समिति को अवगत कराया। ग्रामीणों ने बताया कि वह सब गरीब हैं जो 15 साल से भूमि पर रह रहे हैं, लेकिन प्रशासन उन्हें हटाने का नोटिस दे रहा है। जनता की मांग है कि उन्हें न हटाया जाए। ग्रामीणों की समस्या पर समिति ने सैकड़ों ग्रामीणों के साथ कलेक्टर को ज्ञापन दिया है। इस अवसर पर समिति अध्यक्ष निसार खान ने कहा कि किसी के साथ कोई भी नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हर मजलूम मजदूरों की आवाज हमारी समिति द्वारा उठाई जाएगी, चाहे वह शहरी क्षेत्र का हो या फिर ग्रामीण क्षेत्र का। जमुना कहाँ से आए हैं आप? बक्सवाए से। क्या समस्या है आप लोगों जो है अब के हम 15-20 साल से घर मकान बनाए होते, टपरियां बनाए। कहाँ पर? बक्सवाए में बगल में बीड़गढ़ हार का हाउस है। तो जे जाए के नोटिस मिल गए हम गिरावे की। आओ आज कहाँ आए हैं आप? आज इतने साहब लोग आए, कलेक्टर साहब लोग। क्या चाहता आप लोग, क्या मांग रखे? हमारे तो जहाँ को तो बने रहने। तो क्या आपकी जमीन है क्या? सरकारी? नहीं, सरकारी जमीन है साहब। सरकार हमारे की है ही नहीं है, घर रेलो नहीं है। 15 सालों से। क्या चाह रहे हैं आप लोग? कब से रह रहे हैं वहाँ? 15 साल से। क्या कह रहे हैं आप प्रशासन? पैसा कह रहे कि तुम मिटाओ। कितने लोगों को तोड़ दिए गए क्या? अबे टूरे नहीं है, नोटिस आ गए वहाँ पे? सूरा तो आ गए नोटिस टूरी बारी। अब बना है 100-150 आदमी होते। कितने लोग रह रहे हैं आप लोग? उतने 200-250 से ज्यादा है। जितने की नोटिस आए उतने आए। कौन सा गांव है? बक्सवा। श्रीमती हसीना बेगम। हाँ, क्या आवेदन दिया आप लोगों ने? हम लोग ने आवेदन दिया है कि साहब हम लोग रह रहे हैं, बहुत दिन से झोपड़ी बनाए थे, अभी जाके मकान बनाए हैं। 2 साल भी मकान बनाए, झोपड़ी में रह रहे हैं हम लोग 12 साल से। इसके बाद में अब इनने सामान भी दिया है सब कुछ, और सामान देने के बाद ही मना नहीं किया कि हम इस जगह खाली करवाएंगे। और अब बोल रहे हैं कि अब नोटिस कुछ आ गए हैं, कुछ और आ रहे हैं, तो हम लोग की सब गिर जाएंगे सर। तो हम लोग के पास कुछ नहीं है, प्रधानमंत्री आवास से बने थे मकान? नहीं, जगह खाली पड़ी थी। तो क्या प्रशासन नहीं दिया था? नहीं, हम लोग नहीं, हम जगह खुद की नहीं थी सर, तो कुटी नहीं मिली। खजुराहो में एमटीईवी के कर्मियों ने निजीकरण का किया विरोध। बिजली विभाग के अधिकारी और कर्मचारियों ने पूरे मध्य प्रदेश में बिजली के निजीकरण का जोरदार प्रदर्शन किया है। 3 फरवरी को छतरपुर जिले के खजुराहो में मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र के विद्युत कंपनी लिमिटेड ने संभाग के अधिकारी कर्मचारी द्वारा यूनाइटेड फोरम के बैनर तले बिजली विभाग कंपनी का निजीकरण के विरोध करते हुए प्रदर्शन किया है, जिसमें खजुराहो संभाग के कार्यपालन अभियंता पीके राजपूत, सहायक अभियंता संजय धुर्वे, केएस घोषी सहायक यंत्री खजुराहो, कनिष्ठ अभियंता खजुराहो अनिल खरे और समस्त कार्यालय सहायक और लाइन कर्मचारी शामिल हुए। राज्य शासन द्वारा जो निजीकरण किया जा रहा है उसमें हमारा विद्युत विभाग भी जो निजीकरण की ओर प्रयास कर रहे हैं करने का, उस नीतियों के खिलाफ हमारा ये प्रदर्शन है। और ये हम लोगों का आज काम बंद का जो निर्णय है, और इसके बाद भी अगर गवर्नमेंट नहीं चेतती है तो आगे भी और इससे भी कड़े कदम हम लोग उठाएंगे, ताकि ये निजीकरण जो किया जा रहा वो बंद हो। ये आज 1 दिवसीय धरना? अभी आज 1 दिवसीय है। इसमें इमरजेंसी सर्विसेज को हम चालू रखेंगे और बाकी कोई काम ना करने का फैसला लिया गया है हमारे फोरम द्वारा। आने वाले समय में संघ के द्वारा और भी कोई बड़ी प्रदर्शन? हाँ, इससे भी बड़े प्रदर्शन जो हमारे कार्यकारिणी है वो जो भी फैसले करेगी वो हम लोग उस पर अमल करेंगे। 66वां कुशवाहा समाज सम्मेलन खजुराहो के गांधी चौराहे पर 16 फरवरी 2021 को आयोजित किया जा रहा है। हर साल की तरह इस साल भी बसंत पंचमी के पावन पर्व पर कुशवाहा समाज का सम्मेलन आयोजित होता आ रहा है। इसकी तैयारियों को लेकर राजनगर के कुशवाहा समाज के अध्यक्ष ने रामबाग में समाज के लोगों की बैठक और इसकी तैयारियों को लेकर चर्चा की है। कुशवाहा सम्मेलन में कुशवाहा समाज के कई वरिष्ठ नेता और मंत्री और विधायक भी शामिल होने के लिए खजुराहो आ रहे हैं। राजनगर अध्यक्ष अशोक कुशवाहा ने बताया कि आज रामबाग का हम लोगों ने बैठक की है। आगामी 16 तारीख को कार्यक्रम होने वाला है।
उसकी तैयारियों में लगे हुए हैं। राकेश कुशवाहा। आप लोग जो एकत्रित हुए उसके संबंध में बताएंगे? आगामी 16 फरवरी को बसंत पंचमी के पावन पर्व पर कुशवाहा समाज का महासम्मेलन खजुराहो में गांधी चौराहे पर होना निश्चित हुआ है, जिसके तारतम्य में आज ये बैठक का आयोजन किया गया है और गांधी चौराहे पर जाकर सभी लोगों ने स्थल का निरीक्षण किया और उसी की तैयारी में हम लोग ये कार्यक्रम तैयारी कर रहे हैं। वैसे मुख्य अतिथि के रूप में कौन कौन आ रहा है? हमारे यहाँ समाज के मंत्री भारत सिंह कुशवाहा जी, सतना के विधायक सिद्धार्थ कुशवाहा जी, सबलगढ़ से विधायक बैजनाथ कुशवाहा जी, प्रदेश अध्यक्ष पिछड़ा वर्ग मोर्चा भाजपा आदरणीय भगत सिंह कुशवाहा जी एवं पूर्व विधानसभा उपाध्यक्ष हिना लकीराम कामरे जी एवं इंदौर 5 विधानसभा क्रमांक 5 से विधायक महेंद्र हार्डिया जी, ये सभी अतिथि आगामी 16 फरवरी को यहाँ आएंगे। कितने बजे से कार्यक्रम प्रारंभ हो जाएगा? कार्यक्रम सुबह 9 बजे से शोभा यात्रा का रूप लेकर के यहाँ से राजनाथ कुशवाहा धर्मशाला से निकलेगा और जो 12 बजे तक मंच का रूप सभा के रूप में तब्दील हो जाएगा।